चलो फ्रेंड्स, आज अपन एक और निमोनिक देखते हैं, एरिया ऑफ ऑस्कल्टेशन हार्ट साउंड। इसमें इसका अच्छा निमोनिक है एप टू मैन। ओके, यहाँ पे ए मतलब एरोटिक एरिया जो आपको फर्स्ट इंटरकोस्टल स्पेस में मिलता है। पी मतलब पल्मोनिक एरिया जो आपको सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में मिलेगा। आर्ब्स पॉइंट ई मतलब आर्ब्स पॉइंट है जो आपको थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में मिलेगा। एंड टी फोर है ट्राइकस्पिड एरिया जो फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में मिलता है। एंड मैन मतलब है मिट्रल एरिया जो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पर मिलता है। इसमें एरोटिक एरिया है जो राइट एक्सटर्नल बॉर्डर पे मिलता है, जबकि अपन बात करें इन तीनों की, ये तीनों हमको लेफ्ट एक्सटर्नल बॉर्डर पे मिलेंगे, जबकि मिट्रल एरिया है वो मिड क्लेविकल लाइन पे मिलता है। मिड क्लेविकल लाइन पे हमको देखने को मिलता है। एरोटिक एरिया जहाँ पे एरोटिक वाल्व होता है और यहाँ पे हमको A2 साउंड सुनाई देता है। पल्मोनिक एरिया जहाँ पे पल्मोनरी वाल्व होता है वहाँ पे P2 साउंड सुनाई देता है। आर्ब्स पॉइंट जहाँ पे ऑल साउंड हमको सुनाई देते हैं। ट्राइकस्पिड एरिया पे हमको T1 साउंड सुनाई देता है। तो मिट्रल एरिया पे हमको M1 साउंड सुनाई देता है।